नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल डीडीएस फ्रेश ट्यून में। मैं हूं सुमित कुमार और आज मैं फिर हाजिर हूं एक लेटेस्ट अर्निंग वेबसाइट के बारे में जानकारी लेकर। जी हां दोस्तों, तो आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हो तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबा लो और बेल नोटिफिकेशन बटन दबा लो, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूं तो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट अर्निंग वेबसाइट के बारे में, जहाँ पर सिर्फ आप वॉइस रिकॉर्डिंग करके $100 तक कमा सकते हो घर बैठे। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए कुछ नया धमाल करते हैं और कुछ नया करते हैं आज आप लोगों के। दोस्तों, मैं लेके आ गया हूँ आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे, जहाँ से उस वेबसाइट के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, जिसके माध्यम से आप सिंपल सा आवाज़ बेच के अपना आप पैसा कमा सकते हो पर डे का $100। $100 मतलब आप समझ सकते हो कि $1 का 72 रुपया होता है, तो $100 का कितना होगा, लगभग 16-17 हज़ार रुपया आपका बन जाएगा एक वॉइस रिकॉर्डिंग पे। तो आप यहाँ पे सिंपल सा, आपको अगर आपने पहली बार विजिट किया है इस साइट पे, तो आपको साइन अप क्या करना होगा। साइन अप करने के लिए आपको इस साइन अप पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आई वांट टू वर्क पे क्लिक करके यहाँ पे आपको आप डिटेल देना है और यहाँ जो आपका स्क्वायर का दिख रहा है, इस दोनों बटन में आपको क्लिक कर देना है और साइन अप पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, मैं यहाँ पे अपना साइन अप किया हुआ हूँ, तो मैं सिंपल सा यहाँ पे लॉगिन करूँगा और लॉगिन करने के बाद मैं आपको इसमें बताऊँगा कि क्या इसका प्रोसेस है। जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, मैं यहाँ पे लॉगिन कर चुका हूँ और यहाँ पे मेरा देख रहे हैं कि, तो यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, मेरा प्रोफाइल में जितने भी इंस्ट्रक्शन है वो सारा शो कर रहा है। तो आप देख सकते हैं रिव्यू, हेयरिंग जॉब, अपडेट माय प्रोफाइल, चेक मैसेज, सी पेमेंट, चेंज सेटिंग, गेट हेल्प। तो रिव्यू हेयरिंग जॉब पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देख लेना है कि आपके लिए कौन कौन सा जॉब है। तो अभी कोई जॉब अवेलेबल नहीं है, बट मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि जॉब कैसे इसमें किया जाता है, कैसे आपको वॉइस रिकॉर्डिंग किया जा सकता है। तत्काल के लिए दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, जिससे मैं कोई भी नए वीडियो डालूँ तो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तत्काल के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, आप सभी का दिन शुभ हो।